नमस्कार मित्रांनो मराठी प्रिंट ऑडिओ बुलेटिनमध्ये आपलं स्वागत आहे सध्या तापमानात प्रचंड वाढ होत आहे पुढील पाच ते सात दिवसात भारतातील कोणत्या भागात कसे हवामान असेल याबाबत भारत मोसम विज्ञान विभागाने एक ऑडिओ बुलेटिन प्रसिद्ध केले आहे ते ऑडिओ बुलेटिन आम्ही तुमच्यासाठी घेऊन येत आहोत

आ, उत्तर पश्चिम भारत के मैदानी क्षेत्र जैसे पंजाब हरियाणा दिल्ली उत्तर प्रदेश इन सब में 18 से 20 तारीख के बीच में एक्टिविटी वेदर एक्टिविटी रह सकती है और अठारह 19 तारीख को जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में भारी वर्षा भी हो सकती है और उसके बाद मॉडरेट रेनफॉल यानी कि मध्यम स्तर की वर्षा बीस अप्रैल को भी वहाँ जारी रह सकती है इसी दौरान पश्चिम वाली क्षेत्र और इसके आसपास के क्षेत्रों में तेज़ हवाओं के झोंके यानी कि कई बार 50 से 60 किलोमीटर गस्टिंग में 70 किलोमीटर प्रति घंटे के हवाएं ठंड लैंकने के साथ वर्षा के साथ देखने को मिल सकती हैं आने वाले 24 घंटे की अगर हम बात करें तो आने वाले 24 घंटे में जो ठंडस्तान का मेन जोन है वो उत्तर पश्चिम भारत और पूर्वी भारत रहेगा पूरी भारत में बात करूँ तो बिहार झारखंड पश्चिम बंगाल सिक्किम और उड़ीसा है और इसी दौरान यहाँ पर 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की तेज़ हवाओं के साथ ठंडस्तान लाइटनिंग ओला वृष्टि भी हो सकती है भारी वर्षा यहाँ पर खासतौर से गंगे पश्चिम बंगाल और से सटा हुआ जो दक्षिण पूर्वी बिहार उत्तर पूर्वी झारखंड और उत्तरी उड़ीसा के कुछ एक पॉकेट्स हैं वहाँ पर भारी वर्षा भी आज हो सकती है पूर्वोत्तर राज्यों में और दक्षिण भारत में भी आने वाले 24 घंटे में ठंडे से उनकी एक्टिविटी हो सकती है हीट वेव की क्षति आज भी राजस्थान में जारी रह सकती हैं उमस भरा मौसम इंटेरियर महाराष्ट्र और गुजरात में रह सकता है नमस्कार जय जय जै भारत मित्रों हवामान संबंधी आमचा हा प्रोग्राम तुम्हाला कसा हे आम्हाला कमेंट मध्ये नक्की कळवा धन्यवाद अशाच माहितीसाठी मराठी प्रिंट यूट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करा व नोटिफिकेशनसाठी बिल आयकॉन क्लिक करा